हेलो। हाँ दादाजी नमस्ते। नमस्ते जी। अस्सलाम वालेकुम। सलाम वालेकुम। हाँ फिरोज पठाण बोलो सर, कवडगाव वडोनी तालुका सरपंच। बोलो। कुछ नहीं, वो दादा की उम्मीदवारी जाहिर करी ना आपने। क्या हुआ? दादा ने पहले बताया जय सिंह की, हाँ हाँ हाँ। फिर उसकी हमें क्या, जिसको चाहिए उसको हम दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। बिल्कुल दादा सही है। हाँ तो फिर बाद में हाँ अ, हाँ। उसके पिताजी, उसके डैडी मम्मी आके मुझे मिले। अच्छा और मैंने कहा कि ये आपका घर अंदर का मामला है, फैमिली का मामला है, आप इसके कोई भी तय करो। अच्छा। और 2 दिन के बाद प्रकाश जी का फोन आया हाँ कि दादा 2 दिन में घूम रहा हूँ, अच्छा लोग बोल रहे हैं कि रमेश आड़सकर के खिलाफ जय सिंह का जमेगा नहीं, उसके खिलाफ प्रकाश ही सीट अच्छी तरह से निकाल देगा। अच्छा। फिर मैंने इनके साथ बात की, क्या उनका नाम, प्रकाश। नहीं नहीं नहीं, पंकजा मुंडे ताई को। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। तो पंकजा ताई बोली कि दादा वहाँ ओबीसी के वोट चाहिए, अच्छा तो रमेश आड़सकर के खिलाफ प्रकाश को ही खड़ा करना पड़ेगा। अच्छा और मैं प्रकाश को पूरा सपोर्ट करूंगी। अच्छा। अभी आपको मालूम है उसको भी मानने वाला वर्ग वहाँ है। हाँ हाँ। और फिर बाकी भी लोग मिलने के लिए यहाँ आए। अच्छा। उन्होंने भी बताया कि दादा जैसे यंग है उसमें तो कोई दो राय नहीं है, हाँ बिल्कुल सही। लेकिन रमेश आड़सकर के खिलाफ अगर अपने को सीट जितानी हो हाँ तो हाँ। 19-20 का सोचेंगे तो जो आपको प्रकाश जी को ही वोट देना पड़ेगा, सीट देना पड़ेगा। अच्छा फिर मैंने जो नाम न डालते हुए हाँ ये भी हाँ। फॉर्म भेज दिए। अच्छा। और अभी उनको बताया कि आप ही तय करो कि क्या करना है क्या नहीं करना है वो। दादा सुनो ना, इधर का जो यंग ब्रिगेड है कि जितना भी माजलगांव तालुके का, एक तो अपन ईमानदारी से काम करे बीजेपी का, यहाँ से उनको लीड दिए 900 से, बाकी तो पूरे तालुके माइनस से उनके। हम मुस्लिम होके भी दिए बीजेपी को, मतलब वोट किए। अरे मुस्लिम के लिए मैंने क्या क्या किया है, साल 1.5 साल में मैं आपको नहीं व्हाट्सअप बिल्कुल करूंगा। बिल्कुल, तुम्हारा पर्चा तो चालू है ना दादा, वो तो मैं नहीं व्हाट्सअप करूंगा, ऐसा कांग्रेस ने भी कभी नहीं किया। नहीं किया। अभी मुझे 2 सीट मिले हाँ एमएलसी के, मैंने माइनॉरिटी को दिए। दिए ना अभी मुझे। मैं जितने सीट लड़ने वाला हूँ उसमें 10% में माइनॉरिटी को दे रहा हूँ। दादा तुम्हारा बिल्कुल आभिनंदन है उसमें, हम तुम्हारे हाँ। पीछे ना, हम काम बोलते तुमको नहीं बोल के। लेकिन जय सिंह भैया कैसा है, यंग ब्रिगेड है हम। नहीं नहीं, मुझे मालूम है ना। अरे मेरी बहन का वो लड़का है, ऐसा क्यों कर रहे हैं? बिल्कुल बिल्कुल। मैं तो ज्यादा करके प्रेफर जयसिंह को करने वाला था। हाँ हाँ लेकिन वो प्रकाश जी ने 2 दिन के बाद अगर जयसिंह को टिकट दिया और प्रकाश जी ने काम नहीं किया तो कुछ भी होने वाला नहीं है। नहीं। हाँ वो तो है। घर में तो एकदम ये होगा, नहीं फिर भी बर्बादी होगी। तुम्हारा अंतिम आदेश मानने, फिर क्या करते उसको नहीं नहीं, मैं आपको मैंने अल्पसंख्यक समाज के लिए क्या क्या किया वो व्हाट्सअप करता हूँ मैं। अब बिल्कुल दादा ठीक है, चलता हूँ। चलो व्हाट्सअप। हाँ।